हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। तो टाइटल देखकर आपको समझ आ ही गई होगी। कुछ दिन पहले मैंने बोया का माइक ऑर्डर किया था दराज पीके से, और फाइनली वो मेरे पास पहुंच गया ये। और इसकी हम करेंगे आज अनबॉक्सिंग। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं अनबॉक्सिंग। ये ब्लेड लिया और यहाँ से काट दिया। अच्छी तरह से पैक किए हुए, इसको खोल के चेक करते हैं। वीडियो में थोड़ा मसला हो सकता है क्योंकि मैं अभी अपनी शॉप में ही हूँ और वहाँ पे थोड़ा मसला है, सेटअप ठीक से है नहीं। ये रहा जी बोया का M1 माइक। अभी इसको करते हैं ओपन। यहाँ से ओपन किया और इसको ओपन करते ही हमें कुछ इस तरह से चीज़ें मिलती हैं। ये यूज़र मैनुअल है पर हमारे किसी काम का नहीं। फिर भी खोल कर देख लेते हैं। दराज पी के दराज माल से मैंने इसको ऑर्डर किया था। वैसे आप किसी भी और जगह से ऑर्डर ना किया करें। दराज माल से जो चीज़ आपको मिलेगी ओरिजिनल मिलेगी। आप कहीं और से ऑर्डर कर देते हैं चीज़ और फिर आप कह रहे होते हैं दराज पीके से चीज़ें अच्छी नहीं मिलती। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसमें देखते हैं क्या है। इसमें जी मौजूद है ये माइक के आगे लगता है जो नॉइस कैंसलेशन, और साथ में ये है कॉलर पर अटैच करने के लिए। और ये लाइट चली गई अभी। और साथ में एक पाउच होता है जो कि अच्छी क्वालिटी का है। इसके अंदर क्या है, फोकस चेक करें आप। Vivo V20 का कैमरा है, चाइनीज़ मारी हुई है ये तो हम पढ़ नहीं सकते। और ये फाइनली ये रहा बोया का माइक, बोया M1। बहुत ही लंबी वायर इसकी होती है, बहुत ही लंबी होती है वायर इसकी। तो अभी मैं इसको अटैच करके आपको इसकी साउंड क्वालिटी भी चेक करा देता हूँ। तो अभी मैं अटैच करने लगा हूँ। ये हो गया अटैच। हेलो जी तो अभी हेलो जी तो अभी जो ये साउंड रिकॉर्ड हो रही है बोया के माइक बोया M1 से रिकॉर्ड हो रही है। तो कैसी है साउंड क्वालिटी ये जज करना है आप लोगों ने। नीचे कमेंट में आपने बताना है कि नीचे कमेंट में आपने बताना है कि कितना डिफरेंस है और कैसा साउंड है। तो अभी ये जो साउंड रिकॉर्ड हो रही है Vivo V20 के अपने माइक से रिकॉर्ड हो रही है। तो ये चीज़ आपने जज करनी है ये चीज़ आपने जज करनी है कि बोया M1 और V20 के माइक में कितना फ़र्क है।
तो फाइनली बोया M1 की अनबॉक्सिंग भी कर दी, साउंड टेस्ट भी करवा दिया। तो इसकी आप प्राइस की बात करते हैं तो ये मुझे पड़ा है 1660 रुपये में। और इसकी क्वालिटी कैसी है वो आप लोगों ने बताना है, अभी मैं नहीं बता सकता क्योंकि मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो ये बात आपने बतानी है नीचे कमेंट्स में। कोई डिफरेंस है Vivo V20 के माइक, इंटरनल माइक और इसमें? 1660 रुपये में ये हमें ये माइक के साथ ये चीज़ें मिली हैं और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। बोया ये पाउच और ये कुछ है और ये है और ये माइक और बकाया यूज़र मैनुअल वगैरह मिले और ये। कैसी लगी आज की वीडियो? मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो में।